सो फर्स्ट ऑफ ऑल हम इस क्यूब के एल्गोरिदम को समझेंगे, क्योंकि बिना एल्गोरिदम के ये क्यूब सॉल्व नहीं होगा। सो ये देखिए, ये राइट लेयर है। हमने राइट लेयर को क्लॉकवाइज यानी कि ऐसे मूव किया तो ये कैपिटल आर, इसे कैपिटल आर कहेंगे। अभी ये राइट लेयर को एंटी क्लॉकवाइज ऐसे मूव किया तो ये कैपिटल आर क्राइम यानी कि आर डैश कहेंगे। अभी राइट सेकंड लेयर स्मॉल आर 2 ऐसे, अभी स्मॉल आर 2 क्राइम, वैसे ही जैसे क्लॉकवाइज एंटी क्लॉकवाइज। अभी ये राइट थर्ड लेयर है, सो R3 क्राइम, सेम वैसे ही लेफ्ट में। अभी राइट क्लॉकवाइज ऐसा था, सो लेफ्ट क्लॉकवाइज ऐसे होगा डाउन में। ये लेफ्ट क्लॉकवाइज, लेफ्ट एंटी क्लॉकवाइज, लेफ्ट सेकंड लेयर क्लॉकवाइज, लेफ्ट सेकंड लेयर एंटी क्लॉकवाइज, लेफ्ट थर्ड लेयर क्लॉकवाइज, लेफ्ट थर्ड लेयर एंटी क्लॉकवाइज। अभी अपर लेयर, अपर क्लॉकवाइज, अपर एंटी क्लॉकवाइज, अपर सेकंड लेयर क्लॉकवाइज, अपर सेकंड लेयर एंटी क्लॉकवाइज, अपर थर्ड लेयर क्लॉकवाइज, अपर थर्ड लेयर एंटी क्लॉकवाइज। सेम डाउन में, अभी अपर क्लॉकवाइज ऐसा था तो डाउन क्लॉकवाइज ऐसे होगा रिवर्स। डाउन क्लॉकवाइज, डाउन एंटी क्लॉकवाइज, डाउन सेकंड लेयर क्लॉकवाइज, डाउन सेकंड लेयर एंटी क्लॉकवाइज, डाउन थर्ड लेयर क्लॉकवाइज, डाउन थर्ड लेयर एंटी क्लॉकवाइज। अभी ये फ्रंट लेयर है, एफ क्राइम, बी एंड बी क्राइम। अब ये देखिए, हम राइट लेयर को, राइट की फर्स्ट एंड सेकंड लेयर को दोनों को साथ में मूव करेंगे तो ये कैपिटल आर स्मॉल आर कहेंगे। ये कैपिटल आर स्मॉल आर। सेम वैसे ही लेफ्ट में, लेफ्ट की फर्स्ट एंड सेकंड लेयर को साथ में मूव करेंगे तो ये कैपिटल एल स्मॉल एल और ये कैपिटल एल स्मॉल एल क्राइम। सो अभी मैंने आपको सारे एल्गोरिथम आइडेंटिफाइड कर लिए हैं। सो अभी क्या करेंगे, इस रूबिक क्यूब को स्क्रैम्बल करेंगे और फिर से सॉल्व करेंगे। सो लेट्स स्टार्ट।